दोस्तों ये जो बकरी का बच्चा है ये 2 दिन पहले खा रहा नहीं था। ये इसको जो है तो घी और बाजरी ज्यादा खाने में आने की वजह से पेट खराब हो गया था उसका, और ये खाना बिल्कुल भी बंद कर दिया था उसने। 2 दिन खाना नहीं खाया, लेकिन अभी आज बाहर जब खाने को लेके आया चरने के लिए तो अभी अच्छे से चर रहा है। देखो अभी ये धूप की वजह से मेरे पास बैठ गया, उसकी उनकी माँ उधर है, दूसरी बड़ी बकरियां इधर चर रही है और ये बच्चे छाव में मेरे पास बैठ गए। चलो देखो और एक प्रॉब्लम क्या है, ये मेरे बकरी के बच्चे का, ये बकरी के बच्चे के आँखी में पानी आता है। इसका एक आई ड्रॉप डाल रहा हूँ, लेकिन होना इतना फर्क नहीं गिर गया। इन बच्चों को मैंने पैदा होने के बाद 10 दिन के आसपास एक डीवर्मिंग की दवा दी थी मैंने, और डीवर्मिंग की दवा देने के बाद से या फिर दूध के प्रॉब्लम से या खाने की वजह से कुछ समझ में नहीं आया, लेकिन उनको प्रॉब्लम शुरू हो गया, पेट का एक प्रॉब्लम और पतली संडास होती है ना, दस्त लगते हैं उनको पतले, वो हो गया। आँखी का प्रॉब्लम इसका देखो, तब से थोड़े कमजोर हो गए बच्चे ये और प्रॉब्लम दे रहे, इसके आगे का सीधा नहीं हो रहा। फिर इनको जो O2 दवा आती है मेडिकल में मिलती है, वो पिलाने के बाद अच्छा हो गया। देखो माशाल्लाह ये बच्चा भी अच्छा खा रहा है, अल्लाह करम से खाने को लग गया अच्छा, ये खा रहा है। और वो इसका भाई वो इधर उसके माँ के साथ देखिए वो भी खा रहा है। और ये 2 बच्चे जो है तो दोनों एक ही बकरी के हैं, और ये दोनों खाने में भी कम है, इनको दूध भी अच्छा है, लेकिन जैसा होना वैसा नहीं खाते ये। बाहर आने के बाद जैसा होना वैसा नहीं खाते ये, सिर्फ ऐसा खामोश बैठते। अब ये थोड़ी देर के बाद धूप गिर कम होने के बाद ये भी खाना शुरू कर देंगे। देखो ये एक बच्चा खा रहा है इनके साथ। बकरी पालन के अंदर बहुत सारे प्रॉब्लम भी आते हैं, इतना आसान भी नहीं है बकरी पालन करना। अगर मालूमात आपको अच्छी लगी होंगी तो आप मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन का बटन दबा के शेयर करिए। जज़ाकल्लाह।